بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رحمة للعالمين خاتم الأنبياء والمرسلين إمام الأولين والآخرين سيد الرسل والنبيين سيدنا ومولانا ومأوانا وملجانا حضرات علماء كبار مشايخ اعظام معززین کرام اور میرے عزیز دینی بھائیوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اور جو ہمارے بھائی اور بہنیں شہر سے باہر اور ملک سے باہر اس وقت ہمارے ساتھ شریک مجلس ہیں ان سب کی بھی تکریمات و تشریفات کے ساتھ آپ نے پرمغز پرجوش اور فاضلانہ خطابات سنے میں حکم کی تعمیل کرتے ہوئے چند ضروری باتیں آپ حضرات کی خدمت میں عرض کروں گا سب سے پہلے یہ کہ اس وقت ہمارا وطن عزیز سیاسی انتشار معاشی بدحالی اخلاقی زوال اور عدالتی بحران کے دور سے گزر رہا ہے عدالتیں بھی ہیں عادل بھی ہیں اختیار بھی ہے لیکن اعتبار نہیں ہے اور 9 مئی کو ہمارے ملک میں جو سانحہ ہوا اس نے پوری قوم کو ہلا کر رکھ دیا ہے اور ایسے عالم میں کہ جب ایک پوری نسل کو اخلاقی زوال سے دوچار کر دیا گیا ہے اور انہیں دوسروں کی تذلیل تحقیر اور اہانت کا خوگر بنا دیا گیا ہے ایسے عالم میں یہ مجلسیں بہت بڑی غنیمت ہیں یہ 126ویں یا رسول اللہ کانفرنس بھی ہے اور اس آستانہ عالیہ کے جد اعلیٰ اور مورث اعلیٰ حضرت پیر طریقت خواجہ حافظ عبد الکریم رحمہ اللہ تعالی
وَنَوَّرَ اللَّهُ مَرْقَدَهُ ان کے عرس مبارک بھی کی بھی تقریب ہے. یہ مراکز, یہ تفریق کے لیے نہیں, تشتت و افتراق کے لیے نہیں, لوگوں کو ایک دوسرے کا بیری بنانے کے لیے نہیں, بلکہ یہ مراکز ٹوٹے ہوئے دلوں کو جوڑنے کے لیے ہیں. یہ مراکز انسانیت کا احترام سکھانے کے لیے ہیں کہ جب اللہ عز و جل کے رسول مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دوسروں کے ساتھ احسان اور بھلائی کی تعلیم دی تو کچھ لوگوں نے کہا ان احسنتم احسننا وان اساتم اسانا, تم اچھا کرو گے تو ہم بھی اچھا کریں گے, تم برا کرو گے تو ہم بھی برا کریں گے. تو میرے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا لا تکونوا امیتا, تم لکیر کے فقیر نہ بنو, بلکہ تمہارا شعار یہ ہونا چاہیے کہ سل من قطع کا, جو تجھ سے تعلق توڑے اس سے تعلق جوڑ دو. واف و امن ظلم کا, جو زیادتی کرے اسے معاف کر دو. و آت من حرم کا, اور جو تمہاری ضرورت کے وقت وسائل کے باوجود تمہیں دینے سے انکار کر دے, محروم کر دے, جب وہ ضرورت بن کر تمہارے پاس آئے تم اس کو عطا کر دو. یہ یا رسول اللہ کانفرنس ہے تو آپ کو یہ بتانا ہے کہ یہ نظام رسالت کیوں قائم کیا گیا. اللہ عز و جل فرماتا ہے یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم, اے انسانوں تمہیں اپنے رب کریم کے بارے میں کس چیز نے فریب میں مبتلا کر رکھا ہے, دھوکے میں ڈال رکھا ہے. الذی خلقک, وہ جس نے تمہیں پیدا کیا. فسواک, اور تمہاری قامت و جسامت کو احسن طریقے سے استوار کیا. فعدلک, اور تمہاری ظاہری اور باطنی قوتوں میں اس نے توازن اور اعتدال پیدا کیا. لیکن یہی انسان اپنے خالق کو فراموش کر بیٹھا تو اللہ نے فرمایا قرآن کریم میں افحسبتم انما خلقناکم عبسا, کیا تم نے یہ گمان کر رکھا ہے کہ ہم نے تمہیں بے مقصد پیدا کیا, کوئی پلاننگ, کوئی منشور, کوئی دستور,
कोई एजेंडा कुछ भी नहीं था। وَأَنَّكُمْ إِلَيْنَا لَا تُرْجَعُونَ, और तुम हमारी तरफ लौटाए नहीं जाओगे। أَيَحْسَبُ الْإِنسَانُ أَن يُتْرَكَ سُدًى, क्या इंसान ने ये गुमान कर रखा है कि उसको यूं ही बेकार छोड़ दिया जाएगा, कोई हिसाब किताब नहीं होगा। और फरमाया कि क्या अम हसिब तुम अहसिबन्ना स्वयं युत्रकुं यकूलु आमन्ना वहुम ला युफ्तनून, क्या लोगों ने ये गुमान कर रखा है कि उन्होंने ज़बान से कह दिया कि हम ईमान लाए तो उनका कोई टेस्ट, कोई आजमाइश, कोई इम्तिहान कुछ भी नहीं होगा, सिर्फ मुजर्रद और खाली दावा ईमान कबूल कर लिया जाएगा। वलम्मा यातिकुम मसलुल लज़ीन खलौ मिन क़ब्लिकुम, अभी तुम्हारे पास उन लोगों की मिसालें नहीं आईं जो तुमसे पहले गुजर चुके। उज़ू फी सबीलिल्लाह, जिन्हें अल्लाह की राह में इज़ाएं दी गईं। वज़ुलज़िलू ज़िलज़ालन शदीदा, और उन्हें हिलाकर रख दिया गया, झंझोड़ कर रख दिया गया। हत्ता यकूल अर्रसूल वल्लज़ीन आमनु माहु मता नसरुल्लाह, यहाँ तक के उस वअहद के रसूल और उन पर ईमान लाने वाले पुकार उठे कि अल्लाह की मदद कब आएगी। तो अल्लाह ने फरमाया अला इन नसरल्लाह करीब, सुनो तुमने अपने हिस्से का काम कर दिया है, अब हमारी मदद करीब है। इस दौर के मुसलमानों ने यह समझ लिया कि हम अपने हिस्से का काम नहीं करेंगे और अल्लाह के महबूब और चहीते बन जाएंगे। ये खुशफहमी तो यहूद व नसारा में भी थी कि नहनो अहिब्बाउल्लाह वाबनाओ, कि हम अल्लाह के चहीते हैं, महबूब हैं, उसके बेटे हैं। उनका ये दावा था कि लन यदखुल अल जन्नता इल्ला मन काना हूदन व नसारा, यहूद कहते थे कि जन्नत हमारी प्रॉपर्टी है, नसारा कहते थे कि जन्नत हमारी प्रॉपर्टी है। तो अल्लाह ने फरमाया कि तुम्हारे पास अल्लाह का कोई एग्रीमेंट, कोई मुआहदा हो कि जन्नत तुम्हें गैर मशरूत तौर पर लौट कर दी गई है तो ले आओ। हातु बुरहानकुम इन कुंतुम सादिकीन, अगर तुम इस दावे में सच्चे हो तो दलील लाओ। इसलिए हमें आप सबको ईमान की कसौटी पर पूरा उतरना होगा और इस मरहले से गुजरना होगा। मैं एक मरतबा डॉक्टर से खिताब कर रहा था तो मैंने कहा कि आप लोग भी ह्यूमन इंजीनियर हैं, मेमार इंसानियत हैं, और अल्लाह के रसूल भी ह्यूमन इंजीनियर थे, मेमार इंसानियत थे, मगर कारखाने में दो डिपार्टमेंट होते हैं, एक मेंटेनेंस मैकेनिकल और एक प्रोडक्शन। मैकेनिकल या मेंटेनेंस वालों का काम यह होता है कि मशीनरी ऑर्डर में रहे, नट बोल्ट कसे रहें, ऑयलिंग ग्रीसिंग होती रहे। लेकिन अगर
मशीनरी ऑर्डर में है मगर प्रोडक्शन नहीं देती तो कोई उस मशीनरी को बर्दाश्त नहीं करेगा। तो लिहाजा मैंने कहा आप तो मैकेनिकल इंजीनियर हैं कि जो हमारा ह्यूमन मैकेनिज्म है, ये जिस्मानी साख्त है, इसको आप रिपेयर करते हो, मेंटेन करते हो, कोई पुर्जा ख़राब हो जाए तो रिप्लेस करते हो, कहीं इन्फेक्शन हो जाए तो रिपेयर करते हो, फिजिकली आप इसे ऑर्डर में रखते हो, लेकिन जब तक ये न मालूम हो कि बनाने वाले ने इस मशीनरी को बनाया किस लिए है तो ये बेकार है और वो प्रोडक्शन इंजीनियर का काम है। तो मैंने कहा आप मैकेनिकल इंजीनियर हैं ह्यूमैनिटी के और अल्लाह के रसूल प्रोडक्शन इंजीनियर हैं। वो बताते हैं कि बनाने वाले ने इस इंसानी वजूद को क्यों बनाया, किस लिए बनाया, वो इससे क्या काम लेना चाहता है, ये बताना नबी का काम है, रसूल का काम है। मैंने कहा कि हमारे यहां मशीनरी आती है उसके साथ एक बुकलेट होती है, आजकल तो मोबाइल के साथ पेन के साथ मामूली चीज हो बुकलेट साथ होती है, उसमें डायग्राम होता है, उसमें उसका सारा मेंटेनेंस का तरीका होता है, वो इंग्लिश में होती है, इंग्लिश आती है आपको, लेकिन मैं अखबार में पढ़ता हूँ कि जर्मनी से जापान से अमेरिका से इंजीनियर आएंगे और डिमॉन्स्ट्रेट करके बताएंगे कि इस मशीनरी को कैसे ऑपरेट करना है। तो अल्लाह तबारक व ताला ने ये जो हमारा ह्यूमन मैकेनिज्म बनाया इसकी बुकलेट भी साथ बता दी कि इसको कैसे ऑपरेट करना है, इस वजूद को कैसे इस्तेमाल करना है। लेकिन सिर्फ बुकलेट काफी नहीं होती, क्योंकि कोई कह सकता है कि मशीनरी तो अच्छी है, बुकलेट भी है, मगर इसमें सारे अहकाम भी हैं मगर हमारे अमल के लिए नहीं है। तो अल्लाह तबारक व ताला ने दोनों इंतजामात किए, फरमाया कि قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين, तुम्हारे पास अल्लाह की जानिब से एक नूर आया, नूर नबुव्वत, और एक रोशन किताब आई, किताब भी नूर है, वअंजलना इलैकुम नूरम मुबीना, मगर कुरान की तरतीब ने यह बताया कि अगर किताब हिदायत के लिए काफी होती तो जो अव्वलीन मुखातबीन थे वो तो अहले ज़बान थे, अहले अरब थे, लेकिन कई उनमें से ऐसे थे जो इस उम्मत के फिरौन कहलाए, अबू जहल कहलाए, उनको किताब से फैज़ नहीं मिला। तो अल्लाह तबारक व ताला ने قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين से बता दिया कि नूर नबुव्वत का तज़किरा पहले किया और किताब मुबीन का तज़किरा बाद में किया, ये बताने के लिए अगरचे ये किताब किताब हिदायत है लेकिन हिदायत उसको मिलेगी जो मकतब नबुव्वत में बैठकर पढ़ेगा, जो ज़ात नबुव्वत से अकीदत का रिश्ता कायम करके पढ़ेगा, वरना इस किताब से हिदायत नहीं मिलेगी। तो इसलिए नबी खालिक नहीं होता, खालिक अल्लाह ताला है, नबी इंसानियत की शाहकार तराशने के लिए आया,
फरमाया कि खियारुकुम अन्नासु मादिन का मादिन ज़हब वल फिद्दा, लोगों की मिसाल कानों की तरह है, सोने की गान, चांदी की गान, लोहे की गान, कोयले की गान, डायमंड की गान। फरमाया के इसलिए कहा गया ना, जैसी कान होगी वैसी प्रोडक्शन होगी। तो बेअदब माँ बाअदब औलाद जन सकती नहीं। मादने जर मादने फौलाद बन सकती नहीं कि लोहे की गान से सोना पैदा नहीं होता, कोयले की गान से हीरे पैदा नहीं होते। तो हुज़ूर ने कहा कि खियारुकुम फिल जाहिलियत खियारुकुम फिल इस्लाम इज़ा फ़क़हू व फ़क़हू, कि तुम में से ज़माने जाहिलियत में जिसमें टैलेंट था, जौहरे कामिल था, जब वो फ़कीह बन गए, जब वो नबी के ग़ुलाम बन गए, तो फिर वो इंसानियत के आला दर्जे पर फायज हो गए। लेकिन ये काम फैज़ान नबूवत से होता है, जो अल्लाह ने इकबाल ने कहा कि जब हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को हुक्म, उनके वालिद माजद इब्राहिम ने फरमाया कि इन्नी अराफिल मनाम अन्नी अज़बह होगा, कि या बुनैया प्यारे बेटे, मैंने ख्वाब में देखा है कि मैं तुझे ज़िबा कर रहा हूँ, फंजुर माजा तरा, ज़रा सोचो बताओ तुम्हारी क्या राय है। तो उन्होंने नफ़ा नुकसान का जायचा नहीं बनाया, अक्ल के पैमाने पर नहीं तोला। फरमाया कि या अबा तिफल मा तो उमर, ए अब्बा जान, जिस बात का आपको हुक्म दिया है वो बजा लाइए। सत्तजिदुनी इंशाअल्लाह मिनस साबिरीन, आप इंशाअल्लाह मुझे सब्र करने वालों में से पाएंगे। तो अल्लामा इकबाल ने कहा ये फैज़ान नज़र था या कि मकतब की करामत थी, सिखाए किसने इस्माइल को आदाब फर्जंदी। तो जिस जहां से इस्माइल अलैहिस्सलाम को ये आदाब मिले, ये किसी यूनिवर्सिटी से, मकतब से, दरसगाह से नहीं मिले, ये निगाह इब्राहिमी का फैज़ान था। तो जब निगाह इब्राहिमी के फैज़ान का ये आलम है, तो उनके और सारे अंबिया के ताजदार और इमाम की निगाह के फैज़ान का आलम क्या होगा। इसलिए अल्लाह के नबी ने उसी अरब के मुआशरे में ऐसे इंसानियत के जौहर तराशे कि वो दुनिया भर में क़यामत तक के लिए इंसानियत के इमाम बन गए, इंसानियत के मुक्तदा बन गए, इंसानियत के पेशवा बन गए। हज़रत फारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, जिनके कदमों में उस दौर की दो सुपर पावर्स पर्शियन अम्पायर और रोमन अम्पायर या कैसर व किसरा सरनिगूं हो गए, और इस्लाम यूनिपोलर सुपर पावर जैसा आज अमेरिका है, वहदानी कुव्वत उज़्मा बन गया। तो आप अपने अहद खिलाफत में हज करने मक्का मुकर्रमा आए और मक्के की पहाड़ियों में निकल गए, किसी ने देखा कि उनकी आंखों से आंसू जारी हैं, उसने कहा अमीरुल मोमिनीन, ये तो मसर्रत का मकाम है, ये तो शादमानी का मकाम है, और आप रो रहे हैं। उन्होंने कहा कि अजीज़ मन,
ये आंसू हुस्न व मलाल के नहीं, रंजो अलम के नहीं, दुख दर्द और कर्ब के नहीं, ये अल्लाह की बारगाह में तशक्कुर के आंसू हैं कि इन पहाड़ियों में लड़कपन में मैं ऊँट चराया करता था और शाम को जब रेवड़ को लाकर बांधता तो एक ऊँट को बांधता तो दूसरा भाग जाता, उसे घेर कर लाता तो तीसरा भाग जाता, उसे घेर कर लाता तो चौथा भाग जाता। उनके बाप खत्ताब जलाली हैं, मेरा बाप खत्ताब मुझे पीटता कि नालायक उमर तुझसे ये 30-40-50 ऊँट कंट्रोल नहीं हो रहे। कहा एक देखो, एक खत्ताब का बेटा उमर था जो 30-40-50 ऊँटों को कंट्रोल नहीं कर सकता था, एक गुलाम मुस्तफ़ा उमर है जो 26 लाख मुरब्बा मील को कंट्रोल कर रहा है। ये इनकलाब ये रिसालत की बरकत से पैदा हुआ, ये नबुव्वत की बरकत से पैदा हुआ। और वही लोग जो चरवाहे थे, जिनको पूरी ग़िज़ा मुयस्सर नहीं थी, जिनको पूरी ज़रूरियात मुयस्सर नहीं थी, जब अल्लाह के हबीब की ग़ुलामी में आ गए और उस ग़ुलामी को कबूल कर लिया, तो फिर अल्लाह अज़्ज़ व जल्ला ने अपने हबीब करीम की बरकत से उन्हें पूरी इंसानियत का मुक्तदा बना दिया, पेशवा बना दिया, इमाम बना दिया। यही ख्वाजा अब्दुल करीम का है। अल्लामा साहब ने बताया कि वो बैठे हुए थे अपने दुकान पर, किसी साहिब नज़र का गुज़र हुआ तो पूछा कि क्या करते हो, उन्होंने कहा कि कपड़े रंगते हैं। तो उन्होंने कहा अगर लोगों का दिल रंग दो तो कैसा रहेगा। तो ये नज़र का कमाल होता है जिससे इनकलाब आता है, जिससे तब्दीली आती है, जिससे अंदर की दुनिया बदल जाती है। मगर हमारे अंदर इनकलाब क्यों नहीं आता। कुरान भी वही, हदीस भी वही, और सीरत मुस्तफ़ा भी वही, लेकिन रुल रहे हैं, बेआबरू हैं। वजह यह है कि हम कुरान की भी तारीफ करते हैं, साहिब कुरान की भी तारीफ करते हैं। ये भी हमारा दावा है कि ये कुरान नुस्खा शिफा है, लेकिन शिफा नहीं मिल रही। अल्लाह फरमाते हैं ननज़्ज़िल मिनल कुरान मा हुवा शिफाउन व रहमतुल लिल मोमिनीन, कि हम कुरान में वो चीज़ें नाजिल करते हैं, अहकाम नाजिल करते हैं कि जो मोमिनों के लिए बायस शिफा हैं और बायस रहमत हैं। तो हमारी मिसाल उस मरीज की सी है जो जाँ बलब हो, उसके सरहाने आब हयात रखा हो, नुस्खा शिफा रखा हो, मरीज भी उसकी तारीफ करे, तीमारदार भी उसकी तारीफ करें नुस्खे की, मुआलिज भी तारीफ करें, लेकिन ज़रा ये बताओ कि क्या नुस्खे की तारीफ करने से शिफा मिल जाएगी, क्या दवा की तारीफ करने से शिफा मिल जाएगी। तो जब तक उसका कड़वा घूंट हलक से नीचे नहीं उतारा जाएगा शिफा नहीं मिलेगी। हमारा भी वही हाल है कि हम इस कुरान को और साहिब कुरान की तालीमात को अपने वजूद में जज्ब करने के लिए तैयार नहीं है।
अमल करने के लिए तैयार नहीं हैं, तो शायर ने मर्सिया पढ़ा कि हाँ इस्लाम का, कि मैं जो सोख्ता सामा हूँ तो ये रूज़ सियाह खुद मेरे घर के चरागा ने दिखाया है मुझे, काफिर मेरी तजलील न कर सकता था, ये सौगात अता की है मुसलमान ने मुझे। हाँ मुझे बताएं कि रेसलिंग की किताब हो उसमें उसके सारे तरकीबें टैक्टिक्स चालें लिखी हों और कोई उसको ज़बानी याद कर ले, फर फर सुनाए और फिर रिंग में उतर जाए तो अगला एक चांटा मारेगा तो रिंग से बाहर गिरेगा। इसलिए कि आपने वो टैक्टिक्स याद तो की हैं मगर एक्सरसाइज तो नहीं की, बरता तो नहीं है, इस्तेमाल तो नहीं किया। इसलिए इन मजालिस में जैसा कि साहबजादा साहब ने आपको बताया कि आप जाएं तो कुछ लेकर घर जाएं, आप जाएं तो कुछ सीख कर जाएं, आप जाएं तो कुछ अमल का शौक अपने अंदर पैदा करके जाएं, आप जाएं तो अकीदे की पुख्तगी तसल्लुब और रसूख लेकर जाएं। ये नहीं है कि यहाँ से जाएं तो आगे एक और मजलिस मिले वहाँ ढेर हो जाएं। इसलिए ये मजालिस तरबियत के लिए, तालीम के लिए, तज़किये के लिए हैं। इसलिए तसव्वुफ़ क्या है? पहला है तख़लिया, के अपने कल्ब को, ज़हन को बदअकीदगी, बदअमली और बेअमली की मैल से पाक करना, साफ करना। उसको कुरान मजीद ने रैन से ताबीर किया कि कल्ला बलरान आला कुलूबहिम, कि उनके दिलों पर जंग चढ़ चुका है उनके करतूतों के सबब। तो पहला काम तो यह है कि जब आप अल्लाह की ज़रबें लगाएं तो फिर ये अल्लाह आपके अंदर भी जज्ब होना चाहिए, आपके हमारे कल्ब व ज़हन पर जो दाग धब्बे हैं उनको भी साफ होना चाहिए। फिर तहलिया होना चाहिए कि उनमें जीनत पैदा करें, खूबी पैदा करें, कि जैसे एक दीवार पर रंग है उसको पहले स्क्रैच करते हैं, खुरचते हैं, फिर उसको बट्टी से रगड़ते हैं, चिकना बनाते हैं, फिर तजलिया होता है, फिर उस पर नया रंग चढ़ता है, फिर तस्फिया होता है कि उसमें मज़ीद आप सफाई पैदा करते हैं, फिर तज़किया होता है कि उसमें पाकीज़गी पैदा करते हैं, तो फिर तब्दीली आती है। इसलिए इन आस्थानों और मराकज़ पे आए तो एक तो ये कि जैसे बताया गया कि बुजुर्गान दीन के मज़ारात पर आप सजदा नहीं करेंगे, न सजदा बंदगी और न सजदा ताज़ीमी। आप खड़े होंगे, आप फातिहा पढ़ेंगे, आप कुल शरीफ पढ़ेंगे, आप इसाले सवाब करेंगे, आप तवस्सुल करेंगे। लोग कहते हैं कि तुम इनसे मांगते हो, मांगते अल्लाह से हैं, मांगते अल्लाह से हैं, मगर आपके यहाँ में कोई मंगता आता है तो कहते हैं कि तेरे बेटे का सदका, तो डायरेक्ट आपसे क्यों नहीं मांग लेता?
आप तो खड़े हैं सामने, मगर उसकी सरिश्त में है कि इसकी इसी किसी महबूब चीज का वास्ता दूंगा तो इसका दिल नरम हो जाएगा और मेरी मुराद को पूरा करेगा। इसलिए अल्लाह ताला से ही मांगते हैं, अल्लाह से मांगना चाहिए, लेकिन अल्लाह के महबूबीन का तवस्सुल और तसद्दुक, इसका हुक्म खुद कुरान में है, जो आयत सादा साहब ने पढ़ी थी कि वलो अन्नहुम इस ज़लमू अनफुसहुम जाऊ का, के प्यारे हबीब आप इनको बता दें कि अगर उन्होंने अपने आप पर जुल्म कर लिया है बदामालियों के जरिए, बदअकीदगी के जरिए, तो वो आपके पास आ जाएं। फस्तग़फिरुल्लाह, और अल्लाह से इस्तग़फार करें, और वस्तग़फ़रा लहुमुर रसूल, और रसूल भी उनके लिए इस्तग़फार करें। तो अब अल्लाह कह देता है कि भाई डायरेक्ट मुझसे मांग लो, लेकिन अल्लाह ने फरमाया कि प्यारे हबीब आप इनसे कहें कि ये आपके कदमों में आए, आपकी बारगाह में आए, फिर अल्लाह की बारगाह में गुनाहों की बख्शिश मांगें और आप भी उनके लिए बख्शिश मांगें, तो लवजदुल्लाह तव्वाब रहीमा, तो ज़रूर अल्लाह को तौबा कबूल करने वाला और रहम करने वाला पाओगे। लिहाजा हमारा अकीदा यही है जो बयान किया गया है। और एक मरतबा मेरी दूसरे उलमा से बात हुई, मैंने कहा आपका और हमारा मसला ये है कि हम आपकी किसी बात से इख्तिलाफ करते हैं तो आपकी किताब खोल के पेश करते हैं कि हुजूर आपके बुज़ुर्गों ने ये लिखा है, और इस पर हमारा इश्काल ये है मगर आप हमसे इख्तिलाफ करना चाहते हैं तो पहले खुद ही हमारे अकायद फ़र्ज कर लेते हैं और फिर उन पर सवालात करते हैं। तो आप पर भी लाजिम है कि हमारे मुसल्लमा अकाबिर, चलते फिरते लोग नहीं, मुसल्लमा अकाबिर की किताबें लाएं, उनमें से कोई चीज़ किसी पर आपको तहफ़्फ़ुज़ है हमारे सामने पेश करें। हमारी जिम्मेदारी है कि उसको कुरान और सुन्नत और शरीयत की रोशनी में उसकी सेहत को साबित करें, मगर किसी पर इत्तेहाम लगाना, बोहतान लगाना, इल्ज़ाम लगाना इसकी शरीयत में इजाज़त नहीं है। इसी तरह इस्लाम तो इतना हुस्न ज़न की तालीम देता है कि जो किताबें कुरान और सुन्नत को समझने के लिए हमारे मदारस में पढ़ाई जाती हैं वही देवबंदी मकतब फ़िक्र में पढ़ाई जाती हैं, अहले हदीस के यहाँ पढ़ाई जाती हैं, औरों के यहाँ पढ़ाई जाती हैं, लुगत है, अदब है, मानी है, बलागत है, तो इल्म मानी में बताया जाता है कि अगर एक काफिर कहे कि मौसम बहार ने सब्जा उगाया, हम बतर रबीउल बकला, तो ये कुफर है, और एक मोमिन कहे कि मौसम बहार ने सब्जा उगाया तो ये ऐन तौहीद है। क्यों? कि काफिर जब अम्बतर रबीउल बकला कहता है तो मौसम बहार को ही दर हकीकत उगाने वाला मानता है, अल्लाह को नहीं मानता, और मोमिन जब कहे तो उसका ईमान इस बात की दलील है कि मौसम बहार को सबब मानता है और उगाने वाला ज़ात मुसब्बिबुल असबाब को मानता है। ये सब जगह लिखा हुआ है, यही उलूम उनके यहाँ पढ़ाए जाते हैं, यही उलूम हमारे यहाँ पढ़ाए जाते हैं, और इसमें बताया जाता है कि जब किसी मोमिन का ईमान आपके सामने है
तो फिर तुम्हें उसकी तावील करनी होगी। तुम्हारी जिम्मेदारी है, हर एक की जिम्मेदारी है कि तावील करें बजाय तान करने के, तशनी करने के, और बिलावजह आप डाउन साइजिंग, कट टू साइज करें और मुसलमानों को इस्लाम से खारिज करने में लग जाएं। हमारा काम तो यह है कि लोगों को इस्लाम में दाखिल करें। इन सूफियाए किराम का काम तो ये था कि लोगों को इस्लाम की तरफ बुलाते थे, मुतनफिर नहीं करते थे। अल्लाह के रसूल ने भी फरमाया कि यस्सिरा वला तुअस्सिरा बशिरा वला तुनफिरा, कि दीन को आसान करके पेश करो, मुश्किल करके पेश न करो। लोगों को अल्लाह की रहमत की बशारत दो, दीन से दूर न करो। इसलिए यहाँ अल्हम्दुलिल्लाह दारुल उलूम मुहम्मदिया भी कायम हो चुका है, जहाँ बाकायदा दीन की तालीम का इंतज़ाम है। और मैंने इस आस्थाने से चंद बरस पहले अर्ज़ किया था कि आपके बुज़ुर्गों के फैज़ान का एक मज़र ये होना चाहिए कि यहाँ बहुत बड़ा दीनी जामिया कायम हो। मैं इनका शुक्रगुज़ार हूँ हजरत का, पीर साहब का, साहबजादा साहब का, कि इन्होंने इदारा कायम किया। और अभी लाहौर में हमारी मौजूदगी में कराची में इदारे का ऐलान किया, और पाकिस्तान के दीगर शहरों में भी ये पूरा नेटवर्क कायम कर रहे हैं। तो ये मुहम्मदियन एजुकेशनल नेटवर्क होगा, इंशाल्लाह मुहम्मदी सिलसिला तालीम होगा, और पूरे पाकिस्तान में इंशाअल्लाह ताला बतदरीज इसके मराकज, इसकी शाखें कायम होगी, और ये मरकज़ पूरी दुनिया में एक इल्मी मरकज़ के तौर पर पहचाना जाएगा। और जो मुल्क से बाहर हमें सुन रहे हैं, शरीक महफिल हैं, उनसे भी कहूँगा कि इंशाअल्लाह ताला यहाँ से वो उलमा तैयार होंगे कि जो इंग्लिश में, अरबी में डिलीवर कर सकें, इस्लाम का पैगाम पहुँचा सकें, और बैरून मुल्क जो हमारे दीनी भाई हैं वो भी अपने बच्चों को और बच्चियों को यहाँ भेज सकेंगे, ताकि तालीम का ये सिलसिला दुनिया भर में फैले। इसके साथ हमारी अजान अपनी होगी, इसलिए आप परेशान न हों। उसके बाद मैं आपको ये कहना चाहता हूँ कि जब हम सहाबा किराम, अहले बैत इज़ाम, औलिया किराम, बुज़ुर्गान दीन के फ़ज़ाइल बयान करते हैं, तो ये न समझें कि अल्लाह के रसूल ने आपको महरूम रखा है। अल्लाह अज़्ज़ा व जल्ला के रसूल मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपका हिस्सा महफूज रखा है। हुज़ूर से पूछा गया, मन अशदुन्नास हुब्बन लका या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह, आपका सबसे बड़ा मुहिब, आपका सबसे बड़ा आशिक कौन है? तो अब ज़रा के अक़ल में तो ये आता है कि हुजूर खुलफाए राशिदीन का नाम लेते, अशरा मुबशरा का नाम लेते, अहले बैत अतहार का नाम लेते, किबारे सहाबा का नाम लेते, मगर आपने फरमाया कि नासुन यकूनून मिन वराई, वो मेरे बाद आएंगे और उन्होंने मुझे देखा नहीं होगा, मगर यतमन्नौना अन यरनी बिमाल ही व नफ्स ही, ये तमन्ना करेंगे काश हमारी सारी मताए हयात व कायनात, सारी मताए ज़ीस्त क़ुरबान हो जाए और आका के दीदार की एक झलक नसीब हो जाए।
पर अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि तूबा लिमन रानी व आमना भी व तूबा सबा मर्रा तिल मल्लम यरनी व आमना भी, जो मुझे देखकर मुझ पर ईमान लाया उसके लिए एक बशारत हो और जो बिन देखे मुझ पर ईमान लाया उसके लिए सात बशारतें हों। इसलिए फिर एक हदीस पाक में है कि उमैया बिन सालबा खुशनी ने से पूछा किसी ने कि ये जो अल्लाह फरमाता है कि ला यदुर्रुकुम मन दल्ला इज़ा हतदैतुम, कि अगर तुम ठीक रास्ते पर चल रहे हो तो कोई भटकता है, बहकता है, गुमराह होता है, तुम्हारा कोई मसला नहीं है। तो इसका मतलब क्या है? क्या हम इस दुनिया से ला ताल्लुक हो जाएं? क्या हमें दुनिया वालों की फिक्र नहीं करनी चाहिए? तो उन्होंने कहा कि मैंने दुनिया के सब बाखबर शख्स से पूछा था, ताजदार कायनात से, कि या रसूल अल्लाह इसका मतलब क्या है? क्या तुझको पराई क्या पड़ी अपनी नवैर तू, क्या हमें दुनिया से ला ताल्लुक होना है? तो उन्होंने फरमाया था कि नहीं, ऐसा नहीं है, बले तमिरू बिल मारूफ वन हो अनिल मुनकर, तुम नेकी का हुक्म देते चले जाओ, बुराई से रोकते चले जाओ, हत्ता इजा रही तुम, यहां तक कि जब मुश्किल दौर आ जाए कि शुहन मुतान एक बखील की इताअत की जा रही है, व दुनिया मुसरतन और दुनिया को दीन पर तरजीह दी जा रही है, व इजाबा कुल जी रायन बेराय ही, और हर एक अपनी राय को हर्फ आखिर समझता है, हक बात को मानने के लिए तैयार नहीं है। तो फिर फरमाया कि अलैकुम अनफसकुम, फिर तुम अपने ईमान को बचाना, वदा अमरल अवाम, अवाम को छोड़ देना, क्योंकि अगर ऐसा मुश्किल दौर आ जाए तो उसमें दीन पर चलना इतना मुश्किल हो जाए जैसे लोहे के आग के खोलते अंगारे को मुट्ठी में लेना। तो हुज़ूर ने फरमाया कि उस मुश्किल वक्त में जो दीन पर कायम रहेगा उसे 50 अफराद के बराबर सवाब मिलेगा। सहाबा किराम ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, उस दौर के 50 अफराद के बराबर, 15वीं सदी के 50 अफराद के बराबर? फरमाया कि नहीं, सहाबा से फरमाया तुम्हारे 50 अफराद के बराबर सवाब मिलेगा। इसलिए इबलाग दीन हमारी जिम्मेदारी है। तो जो बुराई पर टोकता है उससे बड़ी तकलीफ होती है। वैसे आपका दरवाज़ा खटखटाया कि मस्जिद में आ जाएं, हल्का होगा, जिक्र होगा, तो कहते हैं बड़े अच्छे लोग हैं, कुछ कहते नहीं हैं किसी को। फ़कीरान आए सदा कर चले, मियाँ खुश रहो हम दुआ कर चले, क्योंकि अमर बिल मारूफ आसान है, नहीं अनिल मुनकर ये मुश्किल है। मस्जिद के दरवाजे पर खड़ा होना आसान है, शराबखाने के दरवाजे पर खड़े होकर किसी को रोकना दुश्वार है। तो फिर हदीस पाक में है कि अल्लाह ताला जिब्रील अमीन को हुक्म देता है, इक़लिब मदीनता कज़ा व कज़ा बेअहलिहा, फलां बस्ती को उसके रहने वाले बालों समेत उलट दो। वो अर्ज करते हैं, या अल्लाह नफीहा रजुलन लम यासिक तरफतैन, इसमें तेरा अल्लाह का एक बड़ा पाकबाज, बड़ा वली, बड़ा पारसा, बड़ा नेक बंदा है जिसने पलक झपकने के बराबर भी तेरी नाफरमानी नहीं की, उसके बारे में क्या हुक्म है? तो फरमाया कि उसको हुक्म होगा इक़लिब अलैहि व अलैहिम, उस समेत बस्ती को उलट दो, क्योंकि चिल्ले तो काटता रहा, अल्लाह अल्लाह तो करता रहा, लेकिन जब उसके सामने मेरी हुदूद को पामाल किया जाता था
فَإِنَّهُ لَمْ يَتَمَعَرْ فِيَا قَتُّ, اس کی جبیں پر کبھی شکن بھی نہیں آئی. اس لیے یہ ہمارا بھی تجربہ ہے کہ جب کسی کو اس کی برائی پر ٹوکتے ہیں تو اس نے جو پال رکھے ہیں وہ پلٹ کر ہم لاہور ہوتے ہیں. تو امام اہل سنت سے پیر صاحب کسی نے کہا تھا کہ حضور آپ نے بیڑوں کی چھتے میں ہاتھ ڈال دیا ہے, ٹیلی گرام آ رہے ہیں, خط آ رہے ہیں, آپ کو گالیاں دی جا رہی ہیں, آپ کو برا کہا جا رہا ہے, جلسوں میں برا کہا جا رہا ہے. تو اس نے کہا کہ کوئی بات نہیں, جتنی دیر ان کے قلم سے مجھے گالیاں لکھی جائیں گی اور زبان سے گالیاں دیں گے تو اتنی دیر تو ناموس مصطفیٰ ان کی ذات سے محفوظ رہے گی. تو اگر میری ناموس ناموس مصطفیٰ کے لیے ڈھال بن جائے تو اس سے بڑی سعادت کیا ہو سکتی ہے. اس لیے یہ بھی ہماری ذمہ داری ہے کہ کلمہ حق بیان کریں, اللہ کے بندوں پر اللہ کی حجت کو تمام کریں, اس کی پرواہ نہ کریں کہ کون خوش ہے اور کون ناخوش ہے, کس کو تکلیف ہے اور کس کو نہیں ہے. تو اس آستانے کے ساتھ یہ ٹوئن سٹیز, یہ جڑواں شہر اسلام آباد اور پنڈی کا یہ قلب ہے, مرکز ہے. اور جتنا مجمع آپ کے پاس ہے آج کسی اور کے پاس نہیں ہے, الحمدللہ. میں دیکھ کے آیا ہوں جیسے سازا صاحب فرما رہے تھے کہ دور دور تک لوگ ہیں, وہ بھی ہیں جو ہمیں نظر آ رہے ہیں اور وہ بھی ہیں جو ہمیں نظر نہیں آ رہے ہیں. یہ اللہ پاک نے آپ کو مرکزیت دی ہے پیر صاحب, اور میری دعا ہے کہ یہ مرکزیت قائم رہے. یہ کیپیٹل ہے, اس کا ترجمہ لوگ دارالخلافہ کرتے ہیں, دارالخلافہ صحیح نہیں ہے کیونکہ خلیفہ ہے ہی نہیں ہے, یہ دارالحکومت ہے جہاں حاکم وقت رہتے ہیں. تو ان تک بھی کلمہ حق پہنچنا چاہیے, سب پر اللہ کی حجت تمام ہونی چاہیے تاکہ کل کوئی اللہ کی عدالت میں یہ نہ کہہ سکے کہ کوئی ہمیں سیدھی راہ بتانے والا نہیں تھا. ایک بات اور بتا دوں علماء کو, وَمَنْ يُضْلِلِ اللَّهُ فَمَا لَهُ مِنْ هَادٍ, اس کا ترجمہ کرتے ہیں کہ جیسے اللہ گمراہ کرے اس کے لیے کوئی ہادی نہیں ہے. تو اللہ تو گمراہ نہیں کرتا, اللہ نے تو ہدایت کے سامان کیے ہیں, انبیاء بھیجے, کتابیں بھیجی, اولیاء بھیجے, علماء بھیجے, صلحاء بھیجے. تو اس لیے علماء نے اس کا ترجمہ کیا ہے کہ جس نے اپنے آپشن, اپنی ترجیح, اپنے انتخاب سے حق کو, ہدایت کو رد کر کے گمراہی کو اختیار کر لیا, تو پھر اس کا ترجمہ ہے کہ اُمَنْ يُدْلِ اللَّهُ, جسے اللہ گمراہی میں چھوڑ دے. یہ نہیں ہے جسے اللہ گمراہ کر دے, لفظی معنی ہیں لیکن یہی تو فرق ہے کہ جب آپ قرآن کا ترجمہ کرنے لگیں تو پھر آپ کو یہ نہیں دیکھنا ہوتا کہ لغت میں اس لفظ کے معنی کیا ہیں, یہ بھی دیکھنا ہوتا ہے کہ جس ذات کے حوالے سے اس کا ترجمہ کر رہے ہیں کون سے معنی اس کے شایان شان ہیں. اس لیے یہ آستانہ شاد رہے, آباد رہے. صاحبزادہ حسن حسیب الرحمان ود آل کلیئرٹی اب مسلک کے دین حق اسلام اور مسلک حق اہل سنہ والجماع کے مبلغ بھی ہیں, مدافع بھی ہیں اور اس پر قائم بھی ہیں. اور انشاءاللہ تعالی ہم ان کے ساتھ ہیں, ان کے ساتھ رہیں گے, اور انشاءاللہ یہ آپ کا مشن ساری دنیا میں پھیلے گا. کیونکہ مشک آنس کہ خود ببوید نہ کہ اتار بگوید, آپ کو کوئی بھونکو بالنے کی ضرورت نہیں ہے, خوشبو خود پھیلتی ہے,
खुद फैलेगी और दुनिया में ये हक का पैगाम, हिदायत का पैगाम, रास्ती का पैगाम, अकीदे के तसल्लुब और अमल की रास्ती का पैगाम इंशाअल्लाह ताला पहुंचता रहेगा। आप इसी ज़्यादा मुस्तकीम पर कायम रहें, इंशाअल्लाह ये सब उलमा आपके साथ रहेंगे। अल्लाह तबारक व ताला पीर साहब का साया सेहत और सलामती के साथ तादेर कायम दायम फरमाए। इनकी औलाद अमजाद पर तमाम मुरीदीन, मुंतसिबीन, मुतालिकीन और सुन्नत व जमात पर और साहबज़ादा साहब को अपने अकाबिर के इस मिशन को आगे बढ़ाने, तरक्की देने और बुलंदियों तक पहुँचा।